और मेलसी के निजी स्कूल में सेव नेचर के नाम से तकरीब मुनक्किद की गई है, जिसमें असातिज़ा और बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। तकरीब का मकसद बच्चों को पौधों की अहमियत और अफादियत से रोशनास कराना था। मोहम्मद अली की रिपोर्ट। मेलसी के नवाही इलाके दोकोटा के निजी स्कूल में सेव नेचर के नाम से तकरीब मुनक्किद की गई, जिसका मकसद बच्चों में पौधों की अहमियत उजागर करना थी। तकरीब में असातिज़ा और बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बच्चों को दरख्तों की अहमियत से मुतालिक लेक्चर्स दिए गए। बच्चों ने पौधे भी लगाए। चीफ एग्जीक्यूटिव का कहना था कि दौरे हाजिर में जंगलात की कमी का सामना है, जिसके बाइस मौसमियाती तब्दीली में तेजी आ गई है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाने चाहिए। बच्चों के वालिदैन ने कहा कि ऐसी तकरीबात का सिलसिला जारी रहना चाहिए ताकि आने वाली नस्लें बेहतर जिंदगी गुजार सके। सेव नेचर के नाम से मुनक्कदा इस तकरीब में बच्चों ने जहां पौधे लगाए तो वहीं पौधों और दरख्तों की अहमियत के बारे आगाही भी हासिल की। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अली, पब्लिक न्यूज, मेलसी।